फाल्गुन की वह सुबह ब्रज में कुछ अलग ही होती थी। रात की ठंडी ओस अभी पूरी तरह सूखी नहीं थी और यमुना किनारे हल्की धुंध तैर रही थी। कच्ची गलियों में गोबर से लिपे आंगन चमक रहे थे। हर घर के बाहर आम के पत्तों और पलाश के फूलों की छोटी छोटी सजावट। नंदगांव में हलचल भोर से ही शुरू हो गई थी। ग्वाल बाल अपने घरों से चुपके चुपके निकल रहे थे। किसी के हाथ में पिचकारी नहीं, बल्कि बांस की खोखली नली। किसी के पास टेसू के फूलों से रंगा मिट्टी का घड़ा। रंग कृत्रिम नहीं था। पलाश, हल्दी, कुमकुम और अबीर की खुशबू हवा में घुली हुई थी। नंद बाबा के आंगन में हल्की मुस्कान के साथ हलचल थी। मैया यशोदा बड़े से पीतल के थाल में गुलाल सजा रही थी। उनकी उंगलियां खुद भी रंगी हुई थीं। उधर कान्हा कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे और यही सबसे बड़ा संकेत था कि आज ब्रज में कुछ होने वाला है। बरसाना की ओर राधा और सखियां भी तैयार थीं। घाघरा ओढ़नी के रंग जैसे फाल्गुन से ही उतर कर आए हों। वे जानती थीं कि आज नंदलाल आए बिना नहीं रहेंगे। सखियां छतों पर खड़ी झांक रही थीं। दूर से आती बांसुरी की मीठी तान सुनाई दी। बस वही क्षण था। ग्वाल बालों का झुंड हंसते गाते बरसाना की गलियों में दाखिल हुआ। आगे आगे कान्हा, सिर पर मोर पंख, आंखों में शरारत हुए बोला, अरे राधे, रंग से बच सको तो बच लेना। इतना कहकर उन्होंने टेसू का रंग हवा में उछाल दिया। राधा ने भी कम नहीं किया। सखियों के साथ मिलकर उन्होंने रंग की पिचकारी सीधे कान्हा पर चला दी। ग्वाल बाल ढोलक की थाप पर गाने लगे, आज बिरज में होली रे रसिया। बुजुर्ग चौपाल पर बैठे मुस्कुरा रहे थे। वे जानते थे ये सिर्फ रंगों की होली नहीं, ये मन की होली है। ये वह दिन है जब कृष्ण सबके अपने हो जाते हैं, ग्वालों के भी, गोपियों के भी, पूरे ब्रज के भी। दोपहर होते होते रंगों से भीगे वस्त्र, माथे पर चंदन, हाथों में माखन मिश्री की थालियां। मैया यशोदा कान्हा को डांटने का नाटक करती, लला, कितनी बार कहा है सखियों को तंग मत किया करो। और कान्हा हंसते हुए उनकी गोद में सिर रख देते। सूरज ढलने लगा। यमुना के तट पर रंग मिला पानी हल्का हल्का बह रहा था। हवा में अबीर की महक, कानों में ढोलक की धीमी पड़ती था। राधा और कृष्ण की आंखें एक बार फिर मिली, बिना शब्दों के, जैसे पूरी होली का अर्थ वहीं समाया हो। ब्रज की उस होली में शोर कम था, रस अधिक था। रंग शरीर पर चढ़ता था पर उतर जाता था। जो नहीं उतरता था वह था प्रेम। और तभी से हर फाल्गुन में जब ब्रज में होली खेली जाती है, कहते हैं कहीं न कहीं बांसुरी की वही तान आज भी सुनाई देती है।